गुरुत्वपूर्ण खबर समागत लोकसभा निर्वाचन और तार पूर्वे देखने पा गई से देशर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी महिला लैसे केंबाटाओ बृह घोषणा तीन कोटी महिला बसरी लाखपति डिडी बनवा हम सजा हम समान विद्युत बिल विनमूलिया हम लोग रंधन गेस दिया हम सकाह प्रदान हम महिला आगंतक चौबीस लोकसभा निर्वाचन पूर्वे देशर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी অসম ভ্রমণ কৰি কালিৰ দিনটোত কেবাটাও বৃহৎ ঘোষণা কৰা দেখিবলৈ পোৱা গৈছে আৰু কি সুবিধা লৈ আহিছে দেশৰ জনতাৰ বাবে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী গৰাকীয়ে কি বৃহৎ ঘোষণা কৰিছিল আমি সবিস্তাৰে এই মুহূৰ্তত লৈ অহাৰ চেষ্টা কৰিম বিনামূলীয়া হ'ব বিদ্যুৎ মাচুল বিজেপি বিজুলীৰ বিল শূন্য কৰিবলৈ আগবাঢ়িছে এতিয়া বিজেপি চৰকাৰ এক কোটি পৰিয়ালক সোলাৰ ৰূপ দিয়া হ'ব বুলি ঘোষণা কৰিলে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী গৰাকীয়ে বিজুলীৰ বিল বিনামূলীয়া কৰিবলৈ কাম কৰি আছে বিজেপি চৰকাৰে বিজুলী বিলৰ সন্দৰ্ভত অসমত মোদীৰ বৃহৎ ঘোষণা তিনি কোটি মহিলাক লাখপতি বনোৱাৰ গেৰাণ্টি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীৰ ইতিমধ্যে এক কোটি মহিলা লাখপতি হ'ল বুলি উল্লেখ কৰিছে অংগনবাদী কৰ্মী আৰু আশাকৰ্মীকো আয়ুষ্মান কাৰ্ড দিয়াৰ আশ্বাস প্ৰদান আৰু মহিলাক উজ্বলা আঁচনিৰ জৰিয়তে কম দামত ৰন্ধন গেছ যোগান ধৰা আৰু কালি খানাপাৰাত দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে এনেদৰে বৃহৎ ঘোষণা কৰা দেখিবলৈ পোৱা যায় বিনামূলীয়া হ'ব বিদ্যুৎ মাচুল বিজুলীর বিল শূন্য করবর বাবে এটি আগবাহিছে বিজেপি সরকারে কেবল মাত্র বিজুলী বিলেই নহয় অনান্য সুবিধা প্রদান করব এতিয়া বিজেপি সরকারে যেহেতু সমাগত আগন্তুক চৌবিশের লোকসভা নির্বাচন আর লোকসভা নির্বাচনের প্রাক্ষণত অসম ভ্রমণ করলে দেশের প্রধানমন্ত্রীগুলো কালির দিনট খানাপাড়াত বিশাল জনসভা দেশের প্রধানমন্ত্রীগুলোকে চাবর এতিয়া লোকেল লোকারণ্য হয়ে পড়ছিল খানাপাড়া খেলপথার যত তেখেতে দেশের প্রধানমন্ত্রীগুলো কেবাটাও বৃহৎ ঘোষণা করা দেখবলে পাওয়া যায় যে উন্নয়নমূলক প্রজেক্ট বা উন্নয়নমূলক প্রকল্পর জড়িয়ে কেনেদরে বা উত্তর পূর্বাঞ্চল এটা বিকশিত হয়েছে বা উন্নতি হয়েছে প্রগতি হয়েছে সেই কথা উল্লেখ করে কিন্তু যেতিয়া কংগ্রেসের সরকার আছিল ইয়ার পূর্বর সরকারখনে কোনো ধরনের কাম করা নাছিল বলে অভিযোগ উত্থাপন করে এক প্রকারে কটাক্ষ করে সমালোচনা করে পূর্বর সরকারক আর তারপিছতে বিজেপি সরকার অহার পিছতেই উত্তর পূর্বাঞ্চলের সমগ্র অসমতে কিমান যে কিমান উন্নয়ন হয়েছে বা প্রগতি হয়েছে সেই কথা উল্লেখ করা দেখবলে পাওয়া যায় দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীক এই মুহূর্তে দেশের প্রধানমন্ত্রীগুলো কি কৈছিল এই মন্তব্য শুনাই লওয়ার চেষ্টা করি বিকাশ কা রাস্তা চুনা হ্যায় মানে কই বর্ষো তক আসাম মে মেরি পার্টি কে সংগঠন কা কাম কিয়া হ্যায় मैं यहां हर इलाके में घुमा हुआ इंसान और मुझे आज बीते 10 वर्षों में हमने हर घर तक बिजली पहुंचाने का अभियान चलाया अब हम बिजली का बिल आसाम के भाइयों बहनों और देशवासी भी मैं बहुत महत्वपूर्ण काम आपके सामने रख रहा हूं अब बिजली का बिल भी जीरो करने के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं बजट में सरकार ने रूफटॉप सोलर की बहुत बड़ी योजना का ऐलान किया है इस योजना के तहत प्रारंभ में 1 करोड़ परिवारों को सोलर रूफटॉप लगाने के लिए सरकार मदद करेगी इससे उनका बिजली का बिल भी जीरो होगा और साथ ही सामान्य परिवार अपने घर पर बिजली पैदा करके बिजली बेच करके कमाई भी करेगा साथियों मैंने देश की 2 करोड़ बहनों को लखपति बनाने की गारंटी दी थी बीते वर्षों में जब मैंने हिसाब किताब लगाना शुरू किया तो मुझे प्राथमिक जो जानकारी मिली है अब तक हम 1 करोड़ बहनें लखपति दीदी बन चुकी है हमारे देश में
सेल्फ हेल्प ग्रुप में काम करने वाली 1 करोड़ बहनें जब लखपति दीदी बनती है ना, तो नीचे धरती कितनी बदल जाती है दोस्तों। अब इस बजट में हमने लखपति दीदी बनाने के लक्ष्य को और बढ़ा दिया है। अब 2 करोड़ के बजाय 3 करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाया जाएगा। इसका लाभ असम की मेरी हजारों लाखों बहनों को भी जरूर होने वाला है। यहां स्वयं सहायता समूह से जुड़ी सभी बहनों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं, और इतनी बड़ी माताएं बहनें यहां आई हैं, जरूर उसमें भी मेरी लखपति दीदी आई ही होगी। हमारी सरकार इस बजट में आंगनवाड़ी और आशा बहनों को भी अब आयुष्मान योजना के दायरे में ले आई है। इससे उन्हें भी अब 5 लाख रुपया तक के मुफ्त इलाज की सुविधा मिल गई है। जब बहनों बेटियों का जीवन आसान बनाने वाली सरकार हो, संवेदनशीलता से काम होता है। भाइयों और बहनों, मोदी जो गारंटी देता है ना, उसे पूरा करने के लिए दिन रात एक करने का हौसला भी रखता है। इसलिए आज नॉर्थ ईस्ट को मोदी की गारंटी पर भरोसा है। आज असम में देखिए, सालों साल से जो इलाके अशांत थे, वहां अब स्थायी शांति स्थापित हो रही है। राज्यों के बीच सीमा विवाद हल हो रहे हैं। भाजपा सरकार बनने के बाद यहां 10 से ज्यादा बड़े शांति समझौते हुए हैं। पिछले कुछ वर्षों में नॉर्थ ईस्ट में हजारों युवाओं ने हिंसा का रास्ता छोड़कर विकास का रास्ता चुना है। मैंने कई वर्षों तक आसाम में मेरी पार्टी के संगठन का काम किया है। मैं यहां हर इलाके में घूमा हुआ इंसान हूं, और मुझे याद है उस समय जाने आने में एक रुकावट यह होती थी कि रोड ब्लॉक के कार्यक्रम, बंद के कार्यक्रम और गुवाहाटी तक के अंदर बम ब्लास्ट की घटनाएं मैं अपनी आंखों से देखता था। आज वो भूतकाल बनता चला गया है दोस्तों। लोग शांति से जी रहे हैं। असम के 7,000 से ज्यादा नौजवानों ने भी, आज पूरा देश कह रहा है कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी। मैंने गरीबों को, महिलाओं को, युवा और किसान को मूल सुविधा देने की गारंटी दी है। आज इनमें से अधिकतर गारंटियां पूरी हो रही है। हमने विकसित भारत संकल्प यात्रा के दौरान भी देखा है, जो भी सरकारी योजनाओं से वंचित थे, उन तक पहुंचने के लिए मोदी की गारंटी वाली गाड़ी पहुंची है। पूरे देश में करीब करीब 20 करोड़ लोग सीधे तौर पर विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल हुए हैं। बड़ी संख्या में असम के लोगों को भी इस यात्रा का लाभ मिला है।
साथियों, भाजपा की डबल इंजन सरकार हर लाभार्थी तक पहुंचने के लिए प्रतिबद्ध है। हमारा लक्ष्य हर नागरिक का जीवन आसान बनाने का है। यही फोकस 3 दिन पहले जो बजट आया है उसमें भी दिखता है। बजट में सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर पर 11 लाख करोड़ रुपए खर्च करने का संकल्प लिया है। ये कितनी बड़ी राशि है इसका अनुमान एक और आंकड़े से लगाया जा सकता है। 2014 से पहले के 10 वर्षों में, यह आंकड़ा याद रखना मेरे आसाम के भाई बहन, 2014 के पहले 10 वर्षों में कुल 12 लाख करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट रहा, 10 साल में 12 लाख करोड़। यानी जितना पहले की केंद्र सरकार ने अपने 10 साल में खर्च किया था, करीब करीब उतनी राशि हमारी सरकार अगले 1 साल में खर्च करने जा रही है। आप कल्पना कर सकते हैं कि देश में कितने बड़े पैमाने पर निर्माण कार्य होने जा रहा है, और जब इतनी बड़ी राशि निर्माण कार्यों में लगती है